नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के जयपुर में ज़ोरदार भूकंप के झटके की खबर है। दोस्तों बता दूं कि सुबह 4:10 पे ज़ोरदार भूकंप को महसूस किया गया। बता दूं कि 16 मिनट के अंदर अंदर 3 बार भूकंप के झटके को महसूस किया गया। भूकंप की झटके इतने तीव्र हैं कि लोग अपने अपने घरों से, अपने अपने बिल्डिंगों से, अपने बच्चों को लेके, अपने पेट को लेके निकल करके बाहर गार्डन एरिया में आ गए। और लोगों का कहना है कि इतने ज़ोरदार भूकंप को उन्होंने ज़िंदगी में पहली बार देखा है। दोस्तों, अगर आप जयपुर राजस्थान से हैं तो सेफ़ रहें, और अगर आपके आसपास कुछ लोगों को अगर आपकी हेल्प की ज़रूरत है तो उसकी मदद करें। धन्यवाद।